हेलो गाइस, मैं आज आया हूँ बाइक का टायर डलवाने। रियर टायर, इसका जो रियर टायर है उसमें क्रैक्स आ गए हैं। ये देखो, ये आ रहे हैं और इधर आ रहे हैं, इधर आ रहे हैं। एक जगह से तो बहुत ज़्यादा फट गया है, ख़त्म ही हो गया है भाई। रिस्क क्या लेना, इसलिए नया टायर डलवा देते हैं। ये है, कितना बड़ा है। MRF के सर्विस सेंटर, MRF के शोरूम पे, यहाँ से टायर डलवाएंगे। ये भैया आ गए हैं टायर खोलने के लिए। टायर खोलेंगे, उसके बाद चेंज करेंगे। ये कसा हुआ है ना अभी इस पे। तो भाई टायर अलग हो गया, टायर निकालते हैं। साइड वाला इसको ऊपर वाली मशीन करा लेंगे। हाँ, किस्मत वही तो। इसका पूरा ये देखो, जगह जगह पे वो रखे हैं, फट गया है बहुत ज़्यादा। मैंने एक्सीडेंट हो, हाथ पैर टूटे, इससे अच्छा है कि चेंज ही करा लेना चाहिए टाइम पे। हाँ, नोजल हार्ड हो रहा है। नोजल भी डलाओगे?
अरे यार ये गाड़ी सब कोई सुनता नहीं है। हाँ? आपको पता चले कि आपका लीकेज हो जाए, हाँ फिर 2-3 सौ रुपये खुलवाई दोगे, बस वो फिर निकल करोगे। चलो डाल दो फिर। करिएगा तो ऐसे क्रैक हो जाएगा। हाँ और ओरिजिनल जो रहेगा और ये नोजल ये डालोगे अब। हाँ original। भाई ये नोजल है, ये भी पड़ेगी। चलो डाल दो। पेंसिल वाले जो रखते हैं ना, हाँ अगर वो ऐसे ले और ओरिजिनल डाले तो हाँ। डालते लोकल है। जैसे यहाँ पे लोकल जो कोई कस्टमर नहीं लाता है, हाँ ये सैंपल के लिए रखा गया है लोकल। ये तो लीकेज वगैरह कुछ नहीं करेगी ना? इसकी भी गारंटी वारंटी है ना नोजल की भी? इसमें वैसे खराब होती नहीं है। पेंसिल वाले अगर नुकसान ना करे सुबह ना मारे तो नहीं कराएंगे। और ये क्या लगाते हो इस पर? इससे पेस्ट से क्या होता है? सोप हो जाता तो आसानी से चढ़ जाता है। अच्छा फिर भी आराम से बैठ जाता है। लो भाई, तो ये नया टायर चढ़ गया। चढ़ गया। और देंगे इसमें हवा। ये आवाज़ क्यों कर रहा है? हाँ फर्स्ट टाइम वो फिट हो रहा है ना, अच्छा फिट हो रहा है। उसका जो बीट है वो आएगा। जितनी हवा होनी चाहिए उससे ज़्यादा भरनी पड़ती है, उसके बाद फिट होता है, चिपक जाता है फिर साइड बड़े में। टायर है ना, तो हाँ? बड़े टायर में थोड़ा सा हवा ज़्यादा करते रहते हैं, तभी इसका प्रॉपर सेफ आएगा। एक बार फिट हो गया फिर उसका फिर वो दिक्कत नहीं है। लीकेज चेक कर रहे हैं कि ये कोई लीकेज तो नहीं हो रही है। ठीक है।
एक मिनट, एक जल्दबाजी मत करो भाई, कुछ ना कुछ ठीक हो जाएगा। झुका लो एक साइड को, झुका के। हो जाएगी। ये भी, ये सब डाल देना। पड़ेगी। ये रह गया इधर का। हाँ, वापस मत लो। तो भाई टायर तो लग गया, बड़ी मेहनत लगी इन लोगों को लगाने में। अब बताता हूँ बिल कितने का आया है। इसकी नोजल भी लगी है, वो भी लगी है। तो भाई अपनी बाइक रेडी हो गई है, टायर पड़ गया है, बिल भी ले लिया है। 3665 रुपये का टायर डाल के दिया है, प्लस 150 रुपये की नोजल, यानी टोटल 3800 रुपये लगे हैं। बिल उन्होंने मुझे PDF में भेज दिया है, लगा दूंगा मैं आपको। उसमें उन्होंने नोजल के पैसे तो ऐड नहीं किए हैं, बिल मुझे 3665 रुपये का ही दिया है। ठीक है, जो मेरा ओल्ड टायर था पुराना वाला, वो 30,000 किलोमीटर में चला चुका था। 30,000 के बाद मैंने बदल पाया है 30,000। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो
वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।